देखिए दोस्तों, इस अंकल का ब्रेक को बस सिखा रहा है। अभी इसे मारने के लिए सोच रहे हैं दोस्तों। इसका मन बदल गया दोस्तों, अब नहीं मारेगा इसे। सोच रहा है कितना प्यार से खा रहा है दोस्तों। अभी उसका पुरानी बातें को याद कर रहा है दोस्तों कि उसके साथ कैसे हुआ था। देख ही सकते हैं मक्खी के लिए अलग से निकाल के दे रहे हैं दोस्तों। कितना दयालु हैं दोस्तों, देख सकते हैं। इस अंकल जी के लिए तो 100 सब्सक्राइब बनता है दोस्तों। लाइक